प्रवासी श्रमिकों के लिए लॉकडाउन 3 में मिली छूट का लाभ उठाते हुए चलाई गई श्रमिक स्पेशल रेल में बड़ी संख्या में प्रवासी अपने गृह राज्यों में जा रहे हैं। इसी प्रकार की एक रेल आज सवाई माधोपुर रेलवे स्टेशन से रवाना की गई। टोंक जिले के करीब 1400 प्रवासी श्रमिकों को बिहार के कटिहार के लिए मौके पर मौजूद प्रशासनिक अधिकारियों ने रवाना किया। श्रमिक हैं, 24 बोगी हैं इस ट्रेन में। पहली और दूसरी बोगी में 36 व्यक्ति हैं और जो अंतिम 2 बोगी है उनमें भी 36 व्यक्ति, बाकी सभी में 72 व्यक्ति हैं। हमने इन सभी लोगों का नाम, इनके पिताजी का नाम, इनका मोबाइल नंबर, इनकी एज, सेक्स, उसकी सूचना एकत्रित की और उसके पश्चात एक प्रपत्र तैयार किया। सरसों कटाई के लिए थोड़ी स्टेशन आया हुआ था और यहाँ पे लगभग 3 महीने से मैं यहाँ पे फंसा हुआ था। अच्छा महसूस हो रहा है हमको कि मैं अब घर जा रहा हूँ, बहुत ही खुशी हो रही है। धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मुझे घर जाने की पूरी व्यवस्था की है। हमारे जाने की व्यवस्था बहुत बढ़िया किया सरकार ने। घर जाने के लिए सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद है और खाने पीने की भी व्यवस्था बढ़िया की।